हेलो दोस्तों, मैंने ऑनलाइन कुछ ऑर्डर किया था। आज उसकी डिलीवरी हो चुकी है। मैं जब तक इसे खोलने के लिए कुछ लेके आता हूँ तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए आपका समय ना लेते हुए खोलते हैं इसे। अरे यार दोस्तों, ये तो खुल ही नहीं रहा है, इसे तो फाड़ना ही पड़ेगा। देखिए दोस्तों, कितना प्यारा सा पप्पी है, कितना प्यारा सा पप्पी है दोस्तों। हेलो बोल रहा है आपको और कह रहा है प्लीज वीडियो को लाइक करके जाना। कैसा लगा दोस्तों, कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।